हेलो गाइस, देखिए आज हम लोग का ये काम मिला है मिट्टी को घेरने के लिए। पानी जो नहर में से आ रहा था उधर से उसको बंद करने के लिए हम लोग को काम मिला है। देखिए उस्ताद अभी मशीन को नीचे उतार रहे हैं रेम बना के, और एक काम करेंगे। देखिए बांध रहे हैं नीचे उतार के। देखिए उधर साइड में मशीन चल रहा है और यहीं हम लोग को काम मिला है, जो कि मशीन काफ़ी रिस्क में उतारना पड़ रहा है। देखिए गाइस मशीन कितने नीचे उतर चुकी है। बाकी गाइस वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे और भी वीडियो आपके पास आता रहे। धन्यवाद।